बिल्लो बग्गे बिल्लियां दा की करेंगी, बग्गे बग्गे बिल्लियां दा की करेंगी। मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है। 7 करोड़ मेरे मुंह से निकल गई, क्या बताऊं। अब राजा जी, तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? शाबाश बेटा, रुको जरा सबर करो। भाई मुझे माफ कर दो। कोई तरीका है भीख मांगने का? ओ माँ गुटुरुला आलम जानम। ससुर एकदम कड़क माल है ना। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? बात में जाना नहीं। भाई मुझे माफ कर दो। मेरे मुंह से निकल गई, क्या बताऊं। ओ माँ गुटुरुला जलवा है हमारा। अरे भाई तुम लोग का नाम लिस्ट में नहीं है। चीटिंग करता है तू। दारू नहीं रे बाबा, दवाई है। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन हो रहा है। ओह गॉड, एक बार दिला दे। हम करते हैं प्रबंध, आप चिंता मत करिए। तो करना। मेरे से प्यार करती है या नहीं करती? कोई आपसे प्यार क्यों करेगा? तो उससे मेरा क्या फायदा? ये बुड्ढा मेरे बीच में बहुत बोलता है। शाबाश बेटा, जलवा है हमारा। वाह क्या लड़का है, वेरी हैंडसम बॉय। माँ खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। हाँ भाई, कैसी लगी? आगे स्वाद। अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें बैगन। मैं नहीं बताऊंगा। अब बोल। तो करना। परेशान हो गए हम लोग 2.5 साल से। ये भी परेशान हो गए, हम भी परेशान हो गए, करो फिर। ससुर। और भी ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर दो ताकि मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी मिले। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।